अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी अनअकैडमी प्लस से करिए। PMYT ये डिस्काउंट कोड एंटर करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट कोड पूरे अनअकैडमी पर वैलिड है। किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं PMYT ये डिस्काउंट कोड लगाइए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग। आप अपनी तैयारी कर रहे होंगे और सीजीएल मेंस की डेट भी आ चुकी है, तो लगे रहिए और अपनी तैयारी करते रहिए प्यारे विद्यार्थियों। तो आज हम लोग बात करेंगे एसएससी सीजीएल में 2022 में टाइपिंग होने वाला है और किस तरह होगा, कौन कौन सी पोस्ट के लिए टाइपिंग है और क्या क्या टाइपिंग में होने वाला है, आप टाइपिंग को कैसे सही कर सकते हो उसके बारे में भी मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि टाइपिंग जो है इज़ कंपलसरी फॉर ऑल पोस्ट। एसएससी सीजीएल 2022 में एक जो नोटिफिकेशन था उसमें नीचे लिखा गया था कि टाइपिंग जो है वो सभी पोस्ट के लिए कंपलसरी है। यानी आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, किसी भी पोस्ट आपको पाने हैं, कोई भी टाइपिंग कंपलसरी है। और टाइपिंग में पास होना ये भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यानी पासिंग मार्क आपको टाइपिंग में लाना, दिस इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल कैंडिडेट्स, ठीक है। बात ये मैटर नहीं करता कि आप मेंस में कितना अच्छा कर पाए हैं, आप प्री में कितना अच्छा कर पाए हैं, मेंस के मतलब अगर मैं बात करूं सेक्शन 1 सेक्शन 2 में क्या कर पाए हैं, ये मैटर कोई नहीं करता। अगर आप टाइपिंग में फ़ेल हो जाते हैं तो फिर आप जो है वो फेल माने जाएंगे। तो इस वजह से आप अभी से अपनी जो तैयारी है टाइपिंग की वो करते रहिए। बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन फिर भी पास होना बहुत ज़रूरी है, तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी टाइपिंग में। तो अब क्या क्या मेहनत करनी पड़ेगी, कहाँ कहाँ आपको टाइपिंग में कैसे कैसे क्या करना है, सब मैं बातें इस वीडियो में बताता हूँ आपको। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये है कि अपनी स्पीड पे टाइपिंग में डेली अपनी स्पीड पे आपको कम से कम 30 से 45 मिनट देना है, ठीक है। क्योंकि भाई अब कहीं ना कहीं ये इम्पॉर्टेंट हो गया, कहीं ना कहीं हमें एग्ज़ामिनेशन में पास होने का सबसे बड़ा ये हो गया कि अगर हम इसमें पास नहीं होंगे तो हम सारे में फेल माने जाएंगे। तो ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो गया। तो 30 से 45 मिनट डेली अपनी टाइपिंग प्रैक्टिस पे दीजिए। अब होगा क्या कि अगर मैं बात करूँ यूआर कैटेगरी की, ओबीसी की और एससी एसटी की, ठीक है। तो यूआर कैटेगरी में आप एरर कितना कर सकते हो, ठीक है। मतलब आपको गलती करने की कितनी छूट है, तो वो है आपकी 20%, ठीक है। ओबीसी 25% और एससी एसटी 30%। यानी कि इतनी गलतियाँ ये कर सकते हैं, 20% केवल गलती कर सकते हैं। और अगर मैं बात करूँ 20,000, ठीक है, 2,000 सॉरी 2,000 वर्ड की, वर्ड नहीं की, 15 मिनट में। यानी अगर मैं इसको वर्ड में लिखूं तो आप लगभग ये मान के चलो कि 27 वर्ड पर मिनट स्पीड होनी चाहिए आपकी, ठीक है। ये आपकी स्पीड होनी चाहिए, तब आप टाइपिंग में जो है अच्छा कर पाओगे। तो आप ऐसे समझो कि जैसे मान लो नाम लिख रहा हूँ शुभम, SHUBHAM, ठीक है। काउंट कैसे होता है वो मैं आपको बताता हूँ। SHUBHAM कितने हो गए, 2, 4, 6 और 1, 7। अब जैसे ही इसके बाद आप स्पेस बटन दबाओगे, ठीक है। स्पेस बटन में जैसे ही आप क्लिक करोगे तो वो स्पेस बटन भी इसमें काउंट होता है, ठीक है। लेकिन डिलीट और बैक स्पेस ये दोनों बटन काउंट नहीं होते हैं। तो जहाँ भी आपसे एरर होता है वहाँ पे आप माउस सिंपली ले जाके क्लिक करो और उसको डिलीट कर दो, ठीक है। जो एरर आपसे हुआ है उस एरर को आप वहाँ से हटा दो, ठीक है। तो ये आपकी एक चीज़ होती है, एग्ज़ामिनेशन में ध्यान देने वाली बात है। और ये भी बात है कि जिस दिन आपका मेंस होगा, ठीक है, मेंस के एग्ज़ामिनेशन के दिन ही आपका होगा टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। ये टाइपिंग टेस्ट उसी दिन होगा जिसमें सभी विद्यार्थियों को, ऑल कैंडिडेट्स, सभी स्टूडेंट्स को जो है वो देना ही देना है। ये कंपलसरी है सबके लिए, ठीक है। अच्छा, इसमें पासिंग मार्क है, यानी कि ये केवल आपको क्वालिफाई करना है, केवल आपको पास करना है। मैंने आपको स्पीड बता दी कि कितनी स्पीड आपकी होनी चाहिए और क्या क्या चीज़ें आपको करना है। जैसे नॉर्मल बात ये कर लो कि आप डेली का 30 से 45 मिनट दो अपनी टाइपिंग के स्पीड पे, आपका हो जाएगा, टाइपिंग स्पीड अच्छी हो जाएगी। बाकी आप अपने मेंस की तैयारी जो है वो करते रहो, क्योंकि आपकी जो डेट्स है वो आ चुकी है। आपकी जो मेंस की एग्ज़ामिनेशन है वो 2 मार्च से स्टार्ट है। तो सभी लोग अपनी बेहतरीन तैयारी करो, बिना कोई दूसरी बात सोचे। आपके जो भी बचे हुए दिन हैं, चाहे वो 20 दिन हो, चाहे वो 22 दिन हो, चाहे वो 15 दिन हो, जितने भी विद्यार्थी हैं, अब आपको केवल और केवल मेंस को देखना है, मेंस को टारगेट करना है, ठीक है।
उसके अलावा आपका कोई भी काम नहीं है। इसलिए आप लगे रहिए और बिना रुके हुए अपनी तैयारी करते रहिए। साथ ही अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा एसएससी से एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो आप इस समय ऑफ़र है, इसका लाभ उठा सकते हैं। 20% ऑफ इंस्टेंट मिलेगा आपको। PMYT कोड यूज़ करोगे तो ये जो आपको फ़ीस दिख रही है, इस फ़ीस के बाद भी अगर PMYT कोड यूज़ करते हो तो आपको और भी डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी ऐसे समझो कि 20% ऑफ तो है ही, डिस्काउंट कोड PMYT लगाने के बाद आपको और भी डिस्काउंट मिलेगा साथ, जिससे आपकी फ़ीस और भी कम हो जाएगी। तो आप इस ऑफ़र का लाभ उठा के अनअकैडमी से जुड़ सकते हो। यहाँ पे आपको टेस्ट मिलेगा बहुत सारा, जिसको आप दे के अपनी तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे आपको एजुकेटर जो स्पेसिफ़िक कोर्सेज़, बैच स्पेसिफ़िक कोर्सेज़, सब्जेक्ट स्पेसिफ़िक कोर्सेज़ और टेस्ट जो कि आपके लिए सबसे ज़रूरी है, वो यहाँ पे मिल रहा है। बहुत सारे टेस्ट हैं, चाहे वो फुल लेंथ टेस्ट हो, चाहे वो मिनिमम टेस्ट हो, ठीक है, चाहे वो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हो, सेक्शन वाइज टेस्ट मिलेगा और डेली प्रैक्टिस टेस्ट होगा। तो आप यहाँ पे कर सकते हो। बाकी अगर आपने ऐप नहीं डाउनलोड किया है और इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। सो थैंक यू सो मच। और डिस्काउंट कोड में PMYT ज़रूर याद रखना सभी कैटेगरी के लिए। ओके, सो बाय बाय। आई होप कि आपको ये टाइपिंग के बारे में जो भी आपके मन में प्रश्न रहा वो आपका हो गया होगा, आप अब आपको आंसर मिल गया होगा। तो आप अपनी तैयारी करते रहिए। सो थैंक यू सो मच, ध्यान दीजिए। बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जामिनेशन। बाय बाय।